હેલો દોસ્તો સીતારામ જે શ્રી કૃષ્ણ જે માતાજી કેમ છો બધા આશા કરીએ કે બધા એકદમ મજામાં હે અને અમે પણ મજામાં હે તો જો અટાણામાંય નાઈ ધોવે ધૂપ દીવા કરે ભગવાનની મનાવે અને રેડી થઈ ગયા જો શંકર ભગવાનની લખણ ફૂલ લેતો ગયો તો એ કરે આવ્યા ને મીયા આ મારા દશામાના વ્રતનો એવા છેલો દિવસ છે એટલી હું પણ નાઈટ હોય માતાજીને અસલના ધૂપ દીવાને બધુંય કરે લીધું તો પહેલાંનું કામકાજમાં થઈનેવરી થઈ ગઈ અને આજ આપણા માટે ખુશીની વાત છે અને તમારા બધા માટે પણ હે અને મારા માટે પણ હે એટલે આપણી વિઝિટ લેવા હાટું કોક આવે આપણા તબેલાની વિઝિટ લેવા હાટું બહુ આગે પલેથી આવે એટલી તમે વિડિયામાં બનારી હો એટલે તમને ખબર પડે કે આઘડી ગેસ્ટ કોણ આવે આપણે ઘેરી હાંજના કાલુ હાંજના આવે ગાતા અને રોકાણા આપણે અને બહુ મજા આવી એટલી મજા આવી પણ હમણાં સારું લાગ્યું કે અમારી આ આ ભીહુનો પણ કોઈ આપણી વિઝિટ લઈએ ને આપણી મહેનતનું તારકારક આપણી થાય કે આપણી આજે આપણી મહેનતનું ફળ મળ્યું એ તો સારું તમે વિદ્યામાં બનારી જો મારે આજે સાકરોટલી ને હું બાકી હે ને તો મહેમાન જમીન જવાના

હે ને સાંદરી બે હુટ બે હુટ કાલુ હાન ને એવી નેવી કરે તે એક પગ આ ને એક પગ ન્યા ઈંજ રી અમારે અડિયા વડી તી સાંદરી ને ડોકું તાણવા ગઈ તી ને અમારે યાક નાખે દે ને તો પછી મહેમાન આવે તો જરીક વાર આપણી નિરાય તી એ વિડિયો તમને જો અંદર આવીએ ને એટલે હા જાખો જાખો દેખાય કે પ્રકાશ સાંભો પડે ને આ બાજુ થી પડે એટલે બહુ એટલો એટલો સોખો ન દેખાય એટલે એવું હે ને આજ મારે માતાજી દી જી જાતા હે ને મને ક્યાં દી વયા ગા નઈ કઈ ખબર જ ન પડી કે માતાજી નો એટલું સત કે વાત જ કરો મને એટલો રાત ને ને તો જરાય તો કે જરાય મને કઈ વ્રત નો એટલા એટલા અપવાહ કરા ને તો એ પણ કઈ ખબર જ ન પડે એટલે માતાજી ની ખૂબ દયા હે મારા ઉપર એટલે મને કઈ નથી ન કરવું રાતી બાર એક વાગ્યા સુધી જાગતી હોય ને તો જો અમારા મહેમાન હે ને પુગે આયા પ્રિયંકા દીદી ને આવ્યા દી ભાઈ ને तो प्रियंका दीदी कैसे हो ठीक हो बस अच्छे हैं हाँ जो भी व्यूअर भाई देख रहे हैं दीदी को सपोर्ट करो बहुत ही अच्छे वीडियोस बना रहे हैं और हमें भी बहुत अच्छा लगा इधर की लोकेशन और इनके पास में जो पशु है बहुत ही अच्छे अच्छे हैं तो आपको दिखाएंगे रोजाना की गतिविधि तो भी आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगा इनसे सीखने को क्योंकि ये खुद के फार्म पे ये खुद सारा वर्क करते हैं तो इनको ज़्यादा नॉलेज है कैसे क्या पशु के साथ में रहना है कैसे क्या दूध बढ़ाना है सारी जानकारी इनको है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इनके चैनल को सपोर्ट करो और इनकी वीडियो देखे यहाँ तक पहुँचा है हाँ। पहले मेरे वीडियो देखे फिर उसमें कमेंट किया उससे हमारा कॉन्टेक्ट हो हाँ, हाँ। अच्छा रहे हो थैंक यू आगे आ रहे हैं तो बहुत अच्छा है नहीं नहीं वो तो है ना हमें भी खुशी होती है हमारे जैसे आदमी देख लो आगे बढ़ रहे हैं कुछ ना कुछ सीख रहे हैं और लोगो को सिखा रहे है बहुत अच्छी बात है पूरा परिवार मिलकर साथ में काम करता है तो अपना परिवार हाँ हाँ आगे बढ़ता है आगे बढ़ता है बढ़िया हो रहा है जैसे महिला काम बहुत कम करती है घर का काम करते हैं फिर उसके बाद हो जाता है हां तो आदमी कितना क्या करे हाँ नहीं होता है एक आदमी से कुछ नहीं होता कुछ नहीं होता ना पूरा देखो पूरा परिवार मिलके काम करता है तो अपना घर आगे बढ़ता है और काम भी फास्ट हो जाता है जल्दी हो जाता है हाँ। जल्दी हो जाता है हां वो तो है ना आए तबेलामा मामा उंदैडा पड़ी है के तबेलामा उंदैडा पड़ी है के अंजो मार बापू इन मार મામે ને મારા બાપુ ને ભાઈ એક એક લાઈન ના વારા રાખાય જાય એક આ લાઈન જોઈ ને એક ઓલી લાઈન તો લીધી કરાવ્યો ને તમારે ભી હું તબેલો હા એ વાત એ વાત હાસી आगे थे हमारे यूट्यूब चैनल प्रियंका डेयरी फार्म में तो दोस्तों आज हम आए गुजरात के अंदर पोरबंदर जिला के आसपास में आए कि आर्थिक स्थिति मजबूत होती है एक महिला पुरुष का साथ देती है तो बहुत अच्छी बात है इस वीडियो से बहुत सारी जो भी महिला देख रही है उनको भी बहुत अच्छी प्रेरणा मिलेगी क्योंकि पुरुष के साथ में हम भी काम करते हैं तो बहुत अच्छा रहता है हमारे परिवार के लिए और हमारे खुद के लिए भी बहुत अच्छा है तो जानेंगे दीदी का एड्रेस नमस्कार दीदी नमस्कार आपका नाम बता दीजिए मेरा नाम भावना अच्छा तो आपका एड्रेस बता दीजिए मेरा एड्रेस है पोरबंदर जिला है तो पोरबंदर जिले के मतलब इधर की तरफ देखे कौन सा एरिया आपके टच में आप बोल रहे थे ना जैसे की द्वारका के पास इधर मेरे को पास में पड़ता है उससे मेरा गाँव थोड़ा दूरी अच्छा थोड़ा दूरी पे है ना तो आप आप का जो आप YouTube पे वीडियो बनाते हैं उस पर किस नाम से आई डी है आपकी आयुष एंड फैमिली ब्लॉग करके मेरी आई डी है अच्छा उस ब्लॉग में दीदी बहुत ही अच्छी अच्छी जानकारी देते हैं आज हम भी इनके फॉर्म पे आए तो उसी के माध्यम से आए हैं हाँ। इनका वीडियो हमने देखा बहुत अच्छा लगा तो कमेंट डाली हमने वीडियो में तो कमेंट चेक की इन्होंने और वापस हमें वहाँ पे नंबर दिए थे तो हमने बात की है हमने सोचा इतना अच्छा फार्म है और इतनी इन्होंने बताई थी हमें कॉल पे कि इनकम में डेयरी फार्म से ले रही हूँ तो हमने सोचा एक बार विजिट करना ही है इनका फार्म ताकि बहुत सारी जो महिलाएं देख रही है उनको भी मतलब प्रेरणा मिले दीदी से कुछ और हमारे से तो दीदी आपके पास में जैसे ही पहले शुरुआत की थी आपने तो कैसे क्या शुरुआत तो की पढ़ाई कितनी कहाँ तक की हुई मैंने पढ़ाई तो सात तक की अच्छा सात तक है तो उसके बाद में आ, मतलब आपने डेयरी फार्म का बिजनेस क्यों चुना है डेयरी फार्म का क्योंकि मेरा हस्बैंड जो पहले सूरत में रहते थे उधर भी हम डेयरी फार्म का ही करते थे उधर अच्छा। हमने बहुत साल धंधा किया और मैं ससुराल गई उसे तेरह साल तक वहाँ पे धंधा किया और ये तो तीस बत्तीस साल से उधर धंधा चलाते थे फिर उधर छोड़ दिया वो भाड़े पे लगा दिया सब कुछ और इधर आ गए अच्छा अपने तो, गाँव में ही रहना आ, मकान ये बनाया सब कुछ और इधर रहना तो सूरत से आप इधर आए तो उधर छोड़ के आए तो उसमें इधर में और उधर में क्या फर्क लगा आपको इधर बहुत अच्छा लगा है उधर सब कुछ बाहर से लाना पड़ता है हाँ। इधर क्या है कि अपने खेत में हो जाता है हाँ। थोड़ा बहुत और थोड़ा बहुत हमको बाहर से लाना पड़ता है तो अपने को है। अच्छा बाकी। क्या रेट मिलती थी भी हम जब चलाते थे उधर हाँ हाँ। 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 तो अच्छा जैसे कि बाहर से सारी चीजें हाँ। हरा चारा सूखा चारा सब खरीदना पड़ता था और उधर फार्म आपका खुद का ही रेंट में ले जाने हमारा खुद का है ना तो हरा चारा सूखा चारा वो परचेज करना पड़ता था इस वजह से उधर प्रॉफिट कम था और खेत है तो इनके खुद के खेत है तो खेत से हरा चारा सूखा चारा सारा अवेलेबल हो जाता है तो उसमें और पानी देके तो सारा इनका हाँ। केवल फीड का खर्चा ही आता है इसलिए इधर बेनिफिट ज्यादा है तो जानते हैं कितने पशु है अभी आपके पास में अभी आज हमारे पास में सब मिलके तो पंद्रह के आसपास है गाय अच्छा। और बड़े छोटे सब मिला अच्छा गाय और बड़े छोटे सभी पंद्रह के आसपास पास है हाँ, हाँ, हा�

के दूसरा लिया। दूसरी को फिर तीसरा लिया है वैसे हम एक एक स्टेप बाई स्टेप जाएंगे अच्छा एक एक लिया है तो देखिए जैसे की बात करते हैं आपके पास में अभी पंद्रह पशु है पंद्रह पशु में से अभी दूध देने वाले कितने पशु दे है अभी दूध देने वाले बारह दूध देते हैं एक देने वाली अभी तैयारी में है अच्छा बारह दूध देते हैं तो बारह दूध

तो अभी बारह बेस दूध देने वाली है पूरे दिन का दूध देखे तो कितना हो जाता है कितना लीटर होता है साठ के ऊपर ही जाता है अच्छा साठ लीटर के ऊपर ही जाता एक है का, हाँ. एक एक टाइम टाइम का का हाँ, पूरे हाँ. दिन का देखे तो 120 है। 120 हो जाता एक सौ बीस एक सौ बीस एक सौ रुपए एक सौ बीस लीटर जैसे की आपका डेयरी में रोजाना जाता ही है तो डेयरी में किस भाव से जाता है डेयरी में पैंसठ रुपए भाव जाता है अच्छा पैंसठ रुपए लीटर के हिसाब से जाता है खेत कितनी आती हाँ, हाँ, तो हाँ। है ज़्यादा बजी वेस की नौ के आठ नौ के करीब रहेगा अच्छा आठ नौ के करीब रहती है आठ तो दीदी मैं पूछना चाहती हूँ जैसे कि आपने बताया 120 लीटर रोजाना जाता है पूरे महीने का कितना भी हो जाता है आपके तो दो, दो लाख के हाँ। आसपास हो जाता है थोड़ा कम भी रहता है थोड़ा, थोड़ा बढ़ भी जाता है वैसा हो जाता है अच्छा दो लाख के आसपास हो जाता है दो लाख के हो जाता है दूध दो ढाई के आसपास पहुंच जा रहा है दो तो ढाई लाख के करीब हो जाता हाँ। है उसमें से जैसे कि खर्चा निकालते हैं हरा चारा सूखा चारा लेबर का वो सारा खर्चा निकाल कितना बच जाता है लाख के आसपास बच जाता है अच्छा तो खर्चे में क्या आता है मेन आपके दाना ज्यादा खर्चे में लगता है और बाकी तो ज्यादा कुछ खर्चा नहीं लगता है हैं वो काटने वाला कभी कभी आप कितना कमा लेते हो खर्चा निकाल के साठ सत्तर साठ सत्तर अच्छा साठ सत्तर साठ सत्तर बढ़ भी जाएगा कभी कम भी रहेगा क्योंकि पशु के ऊपर है अच्छा पशु के ऊपर है क्योंकि हाँ, एक साठ दीदी बता रहे हैं जैसे की साठ हजार ये भी कमाते हैं साठ हजार भैया हाँ भी कमाते हाँ हैं, हैं तो भी देख लो एक लाख बीस हजार महीने के ये दोनों कमा रहे हैं और घर पे आराम से संतुष्ट है संतुष्ट हाँ? तो, संतुष्ट हो गए अपने घर पे जो कहीं भी जाने का रहेगा तो आराम से जा सकते हैं कोई दूसरे को आने का रहेगा तो वो भी आराम से आ सकता है वैसा कोई दिक्कत नहीं है कोई दिक्कत नहीं और अच्छे से धंधा चलता है उधर बाहर रह के वो जो धंधा चलाते हैं वो यहाँ रह के भी चला सकते हैं क्यूँकी अपनी मेहनत अपने हाथ में जैसे एक छोटे से गाँव में रहके देख लो इतनी इनकम ले रहे हैं जो भी भाई देख रहे हैं या कोई भी सिस्टर देख रही है तो उनके लिए बहुत ही प्रेरणा की बात है कि देख लो हमने देखा इनके गांव में है तो रास्ता भी देखे तो भी सही नहीं है अंदर आने का गांव में और बिल्कुल मतलब छोटा सा गांव है खेतों में रहते हैं तो भी इतनी इनकम ले रहे हैं तो हम लोग भी मेहनत करके देख लो इनकम ले सकते हैं मेहनत हमारे हाथ में देख लो ये लोग पंद्रह पशु है बारह पैसे दूध देने वाली है तो उनका दूध भी निकालना पड़ता है गोबर भी डालना पड़ता है उनको हरा चारा सूखा चारा काटना भी पड़ता है बारिश के मौसम में ज्यादा बारिश भी आती है तो भी काम करना पड़ता है इतना स्ट्रगल कर रहे हैं तभी देख लो आज ये एक लाख बीस हजार रुपए हस्बैंड वाइफ कमा रहे हैं बहुत अच्छी बात है बहुत कुछ सीखने को मिलता है दीदी से हमें भी बहुत कुछ प्रेरणा मिली है कि अच्छी बात है देख लो इतनी मेहनत कर रहे हैं हमारे से भी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं पशु भी अच्छे अच्छे हैं तो एक बार पशु विजिट करवाते हैं इनके के साथ में भैया भी आ गए ये इनके हस्बैंड है तो ये दोनों मिलकर देख लो अच्छी खासी इनकम कमा रहे हैं और आप भैया से संतुष्ट हो हाँ। आपको कैसा लगता है गुजरात में देखते हैं सब महिला मतलब डेयरी फार्म का काम कोई नहीं करती है आपकी करती है तो आपको आपका इतना सपोर्ट कर रहे है बहुत सारी महिला तो देख लो, लो, लो डेयरी फार्म में जाना भी पसंद नहीं करते हैं पर यहाँ पे दीदी बराबर इनके पूरी आर्थिक स्थिति आर्थिक स्थिति को बढ़ाने के लिए पूरा सपोर्ट कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है तो एक बार इनके पशु विजिट करवाते हैं आपको इनके पास में बहुत ही अच्छे अच्छे नंगीने जाफराबादी के तो उनके बारे में डिटेल लेते हैं तो ये पूरा फार्म बना हुआ है इनका तो ये फार्म भी आपने एक पहले है। हाँ हाँ। साल पहले ही बनाया है इसी साल बनाया है तो फार्म का आप सेटअप देख सकते हो बहुत ही अच्छा बना रखा है तो दीदी थोड़ा बहुत पहले फार्म के बारे में इंटरव्यू बता दीजिए आप जैसे कि लंबाई के बारे में बात करें तो यहाँ से लेके वहाँ तक लंबाई कितनी है पचास अच्छा पचास फुट और चौड़ाई कितनी होगी चौड़ाई मतलब इधर की और उधर की चौड़ाई है पचास बाईस के फार्म में अभी आपके पास में है टोटल सोलह सत्रह के गए तो तो। और पानी की टंकी बना रखी है इधर तो एक एक को ला के इधर पानी पिलाते हो नहीं नहीं हम खोलते ही नहीं है अच्छा, पाइप से पिला देते हैं और खाने की आप देख सकते हो वो धमाल बना रखी खाने की जगह तो वहाँ पे सूखा चारा हरा चारा डाल देते हैं तो ये यहाँ से स्टार्ट हुआ है इनका फार्म देखो पूरा फार्म विजिट कर सकते हो आप और ऊपर चदर डाल रखे हैं खुला बना रखा है बहुत अच्छा बनाया फार्म फार्म पे मतलब कितना इन्वेस्ट हुआ आपका तीन चार लाख रुपए इन्वेस्ट हुआ है ना तो ये अलग पार्ट बना रखा है तो ये पुल है ना हाँ। अच्छा तो पुल से सभी अच्छा किया जाफराबादी के अंदर देखो आप दुबला पुतला नहीं रखा हुआ है बहुत अच्छी केयर करते हैं एकदम तेल वगैरह लगा रखा है ताकि मक्की मच्छर नहीं काटते हैं बहुत अच्छा है और ये भैंस है बहुत अच्छी है क्वालिटी में आप देखे तो ये कितना लीटर दूध देती है अच्छा, सेले, अच्छा, अच्छा आठ तो अच्छा लीटर

સીધી બેસેરખી હુઈ હે કે આસપાસ સે એસે જ આપને સિલેક્ટ કરી હા આસપાસ કે લિયે બહુત અચ્છી વાત હે ઓર આગે ઓર વિજીટ કરવાતા હે ઇનકે سارے બસુ આપકો કે દેખવા સભી એસે બડગે કમરદેવ ફુઈ હે ને મંટેકો દેવા આયા ને તે બધાય ને સા આયો ને દિનુ ભયા ને બધાય પ્રિયાંકા દિન કેવું લાગ્યું પ્રિયાંકા દીદી બહુત સરસ લગા હા ગુજરાતી તો નઈ આવડ નેતાવડતું ને થોડા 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 આવડતા जो हमारे आमा, जो हिंदी में फाफा पड़े नहीं। प्रियंका नहीं है ना प्रियंका पड़े चुटकी हाँ, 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 अच्छा लगा रुक जा तब मैं आऊंगी फिर छोड़ जाऊंगी <laughs> तू मेरा वीडियो बनाती रहना रील रील बनाते रहेंगे वीडियो बनाते रहेंगे और क्या ठीक है, थी, थी, है ना <laughs> તો જો મીમા નાખણી કા બપોરા દહ અગિયાર હગજી હું થેગું હતું એટલે એ હીરાબેન નીકળ્યા અને એની દ્વારકા જવું હતું તે મને બહુ તાણી કરતા હતા કે હાલ તું દ્વારકા હાલ તું દ્વારકા પણ મારે આજે વ્રથનો સહેલો દિવસ છે એટલે હું ત્યાં ન જઈ હગી એટલે મારે નો કરે પણ ન નીકળાય કે હાંજી પાછું પૂગાઈ નહીં એટલે મારે દોવાની તકલીફ થાય અને દોવા આપણે રહેવું પડે એટલે હું ત્યાં આરા કરે ગઈ ને પછી પ્રિયંકા દીદી બહુ તાણી કરતા હતા કે હાલ ને હાલ ને આમ પણ એ મારા ઇન્સ્ટામાં પણ ફ્રેન્ડ છે અને અમારી ફોન દ્વારા અઠવાડિયામાં બે ત્રણ બે ત્રણ વાર વાત થતી હોય એટલે પ્રિયંકા દીદીની હે ને બહુ જ આવવાની ઈચ્છા ઉતી અને મારા હાંભા કેટલો ટાઈમથી એના ફોનમાં હતા એ વાતો કરતા અને કહેતી કે મારે એક વખત તારે હું ફાર્મની વિઝિટ લેવા આવું મારે એક વખત તારા ફાર્મની વિઝિટ લેવા આવવું એટલે પ્રિયંકા દીદીની બહુ ઈચ્છા ઉતી કે આવવા હાટું એટલે કાલે હાંજી જામનગર ઉતા ને જામનગરથી પછી આ નીકળે આ આવ્યા હતા એટલે રાતે દસ અગિયાર વાગે પૂ પૂ ગયા ને પછી વ્યારા કર્યા અને પછી એ રોકાઈ ગયા હતા એક રાત રોકાણા ને આજ સવારનું શૂટિંગ ઉતું તે શૂટિંગ પતા આવ્યું ને આપણું પણ શૂટિંગ એ આપણે ઓલામાં બનાવ્યું એણી એના વેલા બનાવ્યું ને એની આઈડી હે પ્રિયંકાદીનું ડેરી ફાર્મ કોઈ પણ ન જોતા હોય તો જરૂર જોજો અને આપણો વિડીયો જો તમને જરાક પણ ગમ્યો હોય ને જરાય પણ અસર લાગ્યો હોય તો ભૂલ્યા વગર પણ લાઈક કરી દીજો અને શેર કરી દીજો અને સબસ્ક્રાઈબ પણ કરી દેજો અને મારી કોઈ પણ જાતની મિસ્ટેક આવી હોય તો પણ જરૂર કીજો જો કે વધારે પડતું તમારી ફાવે હિન્દી ઓછું કાંઈ કોઈ શબ્દમાં મિસ્ટેક હોય તો ઓલું થાય કારક પણ એટલે એવું હે તો સારું હોય એમ હે ને આપણી આજનો વિડીયો તો આ જ એન્ડ કરવાનો ટાઈમ આવે ગયો કે એ મારે હજે ઘણું બધું કામ બાકી એટલે હું એ બધું કરવા માંડ્યા ફટાફટ તો સારું એ મળીએ કાલે